एस्कोडेक्स एलएस। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एस्कोडेक्स एलएस सिरप के बारे में, जो बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन है, जो ग्लेनमार्क फार्मा के द्वारा बनाई जाती है, जो खांसी में काम में ली जाती है। इस सिरप के बारे में हम बात करेंगे, इसका क्या उपयोग रहता है, इसमें क्या कंपोजिशन है, अलग अलग एज के अकॉर्डिंग इसकी क्या डोज रहती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसके 5 ml में लिवोसाल्बुटामोल 1 mg होता है, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg होता है, गुएफेंसन 50 mg होता है। इसके यूजेज की बात करें तो यह सिर्फ खांसी में काम में ली जाती है। अगर आपकी खांसी में बलगम आ रहा है, पीला पीला बलगम आ रहा है, उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। इसके साथ में यह ब्रोंकोडायलेटर है, मतलब हमारा ब्रोंकस है उसको डायलेट करता है, जिससे श्वास लेने में इजी हो जाता है। और म्यूकोलाइटिक भी है, म्यूकस को बाहर निकालने में मदद करता है। इसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी 129 रुपये इसकी एमआरपी है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो मसल्स में ट्रिमर्स आना, पाल्पिटेशन होना मतलब घबराहट हो सकती है, रेस्टलेसनेस होना, थ्रोट में इरिटेशन होना मतलब गले में इरिटेशन हो सकता है। इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज एडल्ट में 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। यह आपके डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि वह डोज कितनी रखते हैं। इस मेडिसिन को लेने से पहले अपने डॉक्टर को कंसल्ट करके ज़रूर लें, ऐसे ना लें, डॉक्टर के प्रिस्क्राइब करने पर ही लें। ये थी आज की इन्फॉर्मेशन एस्कोडेक्स एलएस के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।